सो गाइज मैंने आपको पुरानी वीडियो में बताया था कि 20,000 से स्टार्ट किया 1 लाख तक जाएंगे। तो गाइज ये है हमारा आज दूसरा बिल्ड जो कि होना है गाइज 30,000 का गेमिंग पीसी बिल्ड, जिसके अंदर हम एक अलग से डिस्क्रीट ग्राफिक्स कार्ड यूज करने वाला है। हम बिल्कुल भी इसके अंदर एपीयू नहीं यूज करने वाला। और गाइज मैं बता दूं, जितना अच्छा ये गेमिंग के लिए होने वाला है ना, उससे बहुत ज्यादा अच्छा एडिटिंग के लिए होने वाला है। तो अगर आप एक यूट्यूब के लिए बनाना चाह रहे हैं ना कि मुझे यूट्यूब के लिए एक चाहिए पीसी चाहिए जिसमें अपना यूट्यूब चैनल मैनेज कर सकूँ, अपने यूट्यूब की वीडियोस एडिटिंग कर सकूँ, गेमिंग कर सकूँ, तो गाइज ये पीसी की तरफ ना एक बार जरूर देखना, क्योंकि गाइज ये वीडियो एडिटिंग भी बहुत तगड़ी आपको करके देने वाला है, जितनी अच्छी आपको एक गेमिंग करके देने वाला है। सो गाइज इसकी बजट की बात करो तो 30,000 के अंदर बजट होने वाला है। और साथ ही साथ में गाइज मैं आपको बता दूं, ये जो बिल्ड होने वाला है 30,000 के अंदर बेस्ट होने वाला है। सो हे गाइज मैं अगर आप देख रहे हैं आज वीडियो मैं आपको बता रहा हूँ 30,000 का गेमिंग पीसी बिल्ड। तो गाइज शुरू करते हैं शुरू। सो गाइज मैं आपको बताऊं, पहला प्रोसेसर जिसका आप नाम सुनते ही खुश हो जाओगे गाइज, वो है इंटेल की तरफ से इंटेल 10100F। गाइज ये जो प्रोसेसर है ना, मैं आपको बता दूं 4 कोर और 8 थ्रेड के साथ आता है। और इसे अनलॉक कर दोगे तो मैं समझ रहे हो आपको 8 कोर और 8 थ्रेड मिल जाएगा एक i3 में। और इसकी प्राइस बताओ तो इसकी प्राइस सिर्फ 6,500 रुपये। इवन आप अमेजोन से भी लोगे ना तो आपको 6,600 6,700 के अप्रॉक्स मिल जाएगा। और ऑफलाइन मार्केट से लोगे ना तो आपको अराउंड 6,300 के आसपास मिल जाएगा। और 6,500 तो नॉर्मली इसका रेट चलता ही है। तो बता दूं मैं, इस बजट के अंदर मतलब 6,500 रुपये के अंदर आपको एक ऐसा प्रोसेसर मिल रहा है जिसके अंदर बोल सकते हैं आप अनलॉक कर दो तो 8 कोर और 8 थ्रेड मिलता है, जो कि मैं बताऊं आज के हिसाब से ना आप 1080p लेवल की अगर वीडियो एडिटिंग करने वाला हो तो बेस्ट है। मतलब वीडियो एडिटिंग आपको एकदम आराम से करा के दे देगा। साथ ही साथ में अगर आप गेमिंग करना चाहते हैं ना तो वन ऑफ द बेस्ट प्रोसेसर है इस बजट के अंदर, अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो। गाइस इसके अंदर जो मदरबोर्ड यूज करने वाले हैं गाइस, वो यूज करने वाले H410M। गाइस ये जो मदरबोर्ड है हमारे प्रोसेसर के साथ फुल्ली कंपैटिबल है। DDR4 है, आपको तो ये पता ही होगा, नॉलेज होगी, क्योंकि नया प्रोसेसर है तो नए प्लेटफॉर्म पे तो DDR4 होने ही वाला है। और इसके अंदर सारे आपको बेसिक पोर्ट्स और सारे बोल सकते हो जितने आपको बेसिक चीजें चाहिए सारे इसके अंदर आपको अवेलेबल हो जाता है। हाँ, और एक चीज और बता दूं गाइस, मैं इसके अंदर कोई भी कंपनी स्पेसिफाई नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि गाइस मैं आपको टोटली छोड़ता हूँ कि आपके ऑफलाइन मार्केट में आपको क्या सस्ते मिल जाता है। अगर आपको गैलेक्सी सस्ते मिलता है आप गैलेक्सी लो, अगर आपको गीगाबाइट सस्ते मिलता है तो आप गीगाबाइट ले लो, या आप चाहो तो आसूस का भी ले सकते हो। मतलब गाइस मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि कंपनी आप अपने हिसाब से देख लेना, आपको जो अच्छा लगता है वो कंपनी का आप ले सकते हैं। बस इतना ध्यान रखना कि जो मैं आपको बताया ना गैलेक्सी, गीगाबाइट, आसूस, इसके और नीचे मत जाना, इसके ऊपर जाना तो जा सकते हो। अगर इस प्राइस की बात बता दूं तो गाइस ये आपको 5,000 के आसपास में मदरबोर्ड अवेलेबल हो जाएगा। गाइस रैम की बात करूं तो हमेशा की तरह वही हमारा डाटा का D30 रैम यूज करने वाले 8GB की 3000 मेगाहर्ट्ज की रैम, जो कि बता दो आपको प्राइस जिसकी है अराउंड 3,000 रुपीज़ का आपका आसपास इजीली मिल जाएगा। और इसके अंदर और हाई फ्रीक्वेंसी की रैम इसलिए नहीं यूज़ करके गाइस इंटेल में ना बहुत ज़्यादा अगर फ्रीक्वेंसी की रैम भी यूज़ कर लो तो बहुत ज़्यादा कुछ परफॉर्मेंस में डिफरेंस नहीं मिलता। इसलिए आपको मैं रिकमेंड करूँगा एक बेस लेवल लाइन लेके चलो 3000 मेगाहर्ट्ज की यूज़ करना। डाटा की D30 आती है 3,000 रुपीज़ का आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगी। हमेशा की तरह गाइस इस वीडियो में आपको हार्ड डिस्क रिकमेंड नहीं करने वाला, हमेशा की तरह इस बार भी यही रिकमेंड करूँगा क्रूशल की या जेब्रॉनिक्स की या जो भी कंपनी आपको ठीक लगेगा मैं आपको क्रूशल रिकमेंड करूँगा। 240GB के SSD जिसकी प्राइस अराउंड 2,400 के आसपास आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगी। अमेजॉन से लोगो तो 2,500 के आसपास मिलेगी, ऑफलाइन मार्केट से लोगो तो 2,400 के आसपास आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगा। और SSD यूज़ करने का एक कारण गाइस, क्योंकि स्नैपी बहुत ज़्यादा स्नैपी परफॉर्मेंस देती है, 20 गुना हार्ड डिस्क ज़्यादा तेज रहती है, बूट टाइम कम कर देगी आपका, साथ साथ में पीसी आपका बहुत ज़्यादा स्नैपी चलेगा, इसलिए मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ। गाइस इसके अंदर जो हम पावर सप्लाई यूज करने गाइस गीगाबाइट की तरफ से आता है। फुल मॉडल नंबर आपको यहाँ दिख रहा होगा गाइस, 450 वाट की पावर सप्लाई, साथ ही सिर्फ 2,500 की पावर सप्लाई गाइस, जिसके अंदर आपको सर्टिफिकेशन मिलता है। इस बजट के अंदर कोई भी ऐसा पावर सप्लाई नहीं आता जो कि सर्टिफिकेशन के साथ है, लेकिन ये आता है गाइस, ये आपको 80+ बॉन्ड सर्टिफिकेशन के साथ आता है। 2,500 रुपये का PUC और सर्टिफिकेशन का आता है तो बहुत अच्छी बात है। और 450 वाट का हमारा जो भी जितने भी कंप्यूटर ने चलाने के लिए इनफ है। अब गाइस जिसका आप इंतजार कर रहे थे वो है ग्राफिक्स कार्ड की। इस बजट के अंदर मैंने कैसे ग्राफिक्स कार्ड ठुसेड़ दिया, बिकॉज ग्राफिक्स कार्ड इसके अंदर हम यूज करने हैं एनवीडिया का T400। गाइस ये जो ग्राफिक्स कार्ड है ये बोल सकते बहुत ज्यादा फेमस नहीं है, और एक्चुअली बताऊं तो ये एकदम डेडिकेटेड गेमिंग के लिए ग्राफिक्स कार्ड भी नहीं बना है। लेकिन गाइस मैं बता दूं आपको, ये आपको इजीली 1080p लेवल की गेमिंग करा देगा। मैं ये नहीं बोलता कि आप 1080p लेवल पे 100-120 FPS में अल्ट्रा सेटिंग में खेल पाओगे, लेकिन हाँ 1080p लेवल की आप मीडियम सेटिंग टू लो सेटिंग पे इजीली आप गेम चला लोगे। 30 to 60 FPS का बोल सकते हो। GTA 5 जैसा गेम खेलोगे ना तो 1080p मीडियम सेटिंग्स पे आपको 60 से 70 FPS इजीली निकाल के दे देगा। तो आप जान सकते हो कि इसकी परफॉर्मेंस भी काफी ज्यादा अच्छी होने वाली है। और गाइस अगर आपको जानना है ना एक्चुअली कि मेरे को ये गेम खेलना उसमें कितना FPS दे देगा, तो गाइस आप YouTube पे ना डायरेक्ट जाके स्पेसिफिकेशन सर्च करना, आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी जिनके अंदर आप देख सकते हो कि हाँ ये इस गेम में इस टाइम पे कितना FPS देता है। तो गाइस वो भी आप चाहो तो चेक कर सकते हो। गाइस बात करूँ प्राइस की ना, तो इसकी प्राइस अराउंड आपको 7,000 मिलनी है।
ऑनलाइन मार्केट से तो बिल्कुल मत लेना। ऑनलाइन मार्केट में तो लूट मचा रखी है लोगों ने, 10-10, 15-15 हज़ार मांग रहे हैं। तो प्लीज बोल रहा हूँ ऑनलाइन मार्केट से मत लेना, या डायरेक्टली जाकर ऑफलाइन मार्केट से ले लेना। 7,000 रुपये का आपको इजीली मिल जाएगा किसी भी कंपनी का आप लोगे तो। हाँ, मैं ये बोलूँगा कि एक अच्छी कंपनी का लेना, एकदम नीचे मत चल जाना। लेकिन हाँ, एक अच्छी कंपनी गैलेक्स टाइप का या PCL, ऐसी काफ़ी सारी कंपनियाँ आती है, उन कंपनियों की ले लेना, लेकिन उनसे नीचे मत जाना। अब इस कंपोनेंट्स तो हमारे सारे हो गए, लेकिन इसे डालेंगे कहाँ? डालेंगे कैबिनेट में। तो इसके अंदर हम जो कैबिनेट यूज़ करने वाले ना, हम बिल्कुल भी एक नॉर्मल कैबिनेट यूज़ नहीं करने वाले। इसके अंदर हम एक RGB कैबिनेट यूज़ करने वाले। तो मैं आपको काफ़ी सारे दिखा रहा हूँ, इनमें से आप कोई भी कैबिनेट यूज़ कर सकते हो। सारे कैबिनेट ना 2 से 2,500 रुपये के अंदर। और बता दूँ सारे कैबिनेट काफ़ी ज़्यादा अच्छे अपने प्राइस को प्रॉपर जस्टिफाई करते हैं। सारे कैबिनेट बता दूँ एंटेक के हैं, कोई एंटी स्पोर्ट्स का है, कोई जेब्रॉनिक्स का है। तीनों कंपनियों में से कोई भी आपको 2-2,500 के आसपास से कोई भी ले सकते हो, बोल सकते हो कैबिनेट ले सकते हो, आपको काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी मिलेंगे। मैं आपको फिर से बता दूं, एंटेक, एंटी स्पोर्ट्स, जेब्रॉनिक्स, ये 3 जो कंपनियां, इनके 2-2,500 के आसपास काफ़ी सारे कैबिनेट आते हैं। जिसका डिज़ाइन आपको पसंद है, जिसका एयरफ्लो आपको अच्छा लगे, आप ले सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। सो होप गाइस आपको बिल्ड पसंद है। गाइस बिल्ड पसंद है तो नीचे कमेंट कर देना गाइस। साथ ही साथ में गाइस बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है ऐसे बिल्ड खोज के लाने में, तो गाइस प्लीज़ से प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। साथ ही साथ में गाइस जो पहला कमेंट करेगा ना, उसे कमेंट को हमेशा की तरफ कर दूंगा पिन। और कुछ भी डाउट हो तो गाइस मुझे इंस्टाग्राम पे DM कर सकते हो, बिल्कुल भी मैं रिप्लाई हर बार करता हूँ। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही था। थैंक यू।